व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है कुणाल और आप देख रहे हैं कुणाल शर्मा व्लॉग्स। रिसेंटली मैं एक माइक बाय करने की सोच रहा था क्योंकि वीडियोस रिकॉर्ड करना दूर से इतनी अच्छी वॉइस के साथ थोड़ा सा इम्पॉसिबल सा हो जाता है। अगर आप दूर से वीडियोस रिकॉर्ड करते हैं तो आपको एक माइक की ज़रूरत बिल्कुल पड़ने वाली है। तो इसीलिए मैंने रिसेंटली ऑर्डर करा है, जो कि आज मेरे पास ही मेरा ऑर्डर आ चुका है। मैंने ऑर्डर करा है ग्रेनारो P10 कंपनी का माइक, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से बाय करा था और ये मुझे कुछ पड़ा है 2200 रुपये कुछ आसपास का। तो आइए देखते हैं इसकी अनबॉक्सिंग कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं और इसे टेस्ट भी करके देखेंगे कि इसकी माइक की जो क्वालिटी है वो कैसी है। और इसके अंदर आपको 3 लेवल नॉइस कैंसिलेशन मिल जाएगा, जिससे कि आपकी जो आसपास की जो आपकी सराउंडिंग की जो नॉइसेज हैं वो कैंसिल हो सकती हैं। बिल्कुल अच्छे तरीके से एकदम क्लियर ऑडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो आइए बढ़ते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं और आपको क्या क्या देखने को मिलता है। बॉक्स आपको बाहर से कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिल जाएगा, जहाँ पर आपके यहाँ पर ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगी। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर ये टाइप A टू टाइप C 2 चार्जिंग केबल देखने के लिए मिल सकती है, जिससे आप अपने माइक्स को डायरेक्टली भी चार्ज कर सकते हैं। बॉक्स को ओपन करने के बाद आपको एक ये यूज़र मैनुअल भी देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आप इसे किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, कैसे आपके डिवाइस के साथ कनेक्ट होगा। और आपको ये अंदर एक माइक का केस भी देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके अंदर आपके 3 डिवाइसेस होंगे। एक तो ये आपका रिसीवर होगा और रिसीवर के साथ आपके 2 माइक होंगे। रिसीवर जो होगा ये आपके फ़ोन के साथ अटैच होगा और ये 2 जो चीज़ें हैं ये एकदम वायरलेसली वर्क करेंगी, जिसे आप यूज़ कर सकते हैं वीडियोज़ रिकॉर्ड करने के लिए दूर से। तो साथ कनेक्ट करने के लिए आपको सिंपली इस रिसीवर को अपने जैक जो है फ़ोन का उसमें इंसर्ट कर देंगे। तो यहाँ पर ये जो लाइट्स हैं ये ब्लिंक होनी स्टार्ट हो जाएंगी। ये आप देख सकते हैं, ये 2 लाइट यहाँ पर ब्लिंक होनी स्टार्ट हो चुकी हैं और जैसे ही आप इस को यहाँ पर रखेंगे तो ये लाइट ब्लिंक हो रही है। और मैं इस माइक को केस के अंदर से बाहर निकालूंगा तो वैसे ही देखिए ये ब्लू लाइट यहाँ पर ब्लिंक हो चुकी है, ये आ गई है क्योंकि हमारा डिवाइस जो है वो कनेक्ट हो चुका है। और यहाँ पर देखिए एक लाइट जो है वो ब्लिंक नहीं हो रही क्योंकि ये जो है ये कनेक्ट हो चुके हैं। और ऐसे ही अगर आप दूसरे के साथ करेंगे, इसको केस के साथ बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए ये दूसरा जो है हमारा ये भी कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर ये दोनों लाइट जो है वो ब्लिंक होनी बंद हो चुकी हैं। तो इसी के साथ हमारे दोनों जो डिवाइसेस हैं वो कनेक्ट हो चुके हैं हमारे फ़ोन के साथ। चलते हैं दोस्तों इसकी टेस्टिंग करने के लिए कि इसकी नॉइज़ कैसी है। फिलहाल इस समय रोड पर आ चुके हैं और आप देख सकते हैं आसपास कितना शोर हो रहा है। कार की आवाज़ भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी क्योंकि रोड पर ऐसा ही है इस समय। तो अभी फ़िलहाल इसकी टेस्टिंग करते हैं और देखते हैं ये कितनी दूर तक इसकी रेंज है और रेंज के बाद फिर देखते हैं इसमें नॉइज़ कैंसिलेशन का कितना ज़्यादा वो देखने को मिल जाएगा आपको। तो फिलहाल अभी मैं इसे कनेक्ट करता हूँ अपने फ़ोन के साथ और उसके बाद देखेंगे कि इसका नॉइज़ कैंसिलेशन और इसमें रेंज कितनी है। अभी मैं इसकी रेंज चेक करने वाला हूँ, देखता हूँ कि ये कितनी दूर तक मेरी आवाज़ जो है उसे रिकॉर्ड कर पाएगा ये माइक जो है। तो फिलहाल मैं भी पीछे की तरफ जा रहा हूँ, जहाँ तक है ये अभी भी रिकॉर्ड कर ही रहा होगा और अभी मैं और पीछे जाता हूँ। अभी फ़िलहाल मैं पीछे ही जा रहा हूँ, अब देखते हैं कितनी दूर तक। मैं बहुत पीछे हो चुका हूँ, शायद ये यहाँ तक भी मेरी वॉइस रिकॉर्ड कर पा रहा होगा। हाँ, ये अभी भी मेरी वॉइस जो है वो रिकॉर्ड कर पा रहा होगा क्योंकि अभी भी मेरा डिवाइस पे जो है मेरी जो इसमें बटन आपको देखने के लिए मिल रहा होगा वो अभी भी ग्लो कर रहा है क्योंकि वो लिंक है अभी मेरे डिवाइस से। क्योंकि अभी मैं बहुत पीछे आ चुका हूँ, कुछ हद से ज़्यादा ही मैं पीछे आ चुका हूँ और अभी भी मेरा डिवाइस जो है वो कनेक्टेड है मेरे फ़ोन के साथ। वो शायद आपको आवाज़ देखने के लिए मिल रही होगी, शायद आसपास की नॉइसेस जो हैं वो आपको कम आ रही होंगी। देख सकते हैं अभी मैं आ चुका हूँ पास। अभी जो आपने पीछे वीडियो देखी वो मैंने इस माइक से रिकॉर्ड करी थी और आप देख सकते हैं इसकी रेंज जो है वो कितनी बढ़िया देखने को आपको मिलेगी। और नॉइज़ कैंसिलेशन में 3 लेवल है, तो इस वजह से आपका जो सराउंडिंग जो नॉइज़ है वो बहुत ही हद तक कम हो सकता है इसके नॉइज़ कैंसिलेशन मोड को यूज़ करने के बाद। और अभी फ़िलहाल मैं इसी माइक को यूज़ करके मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और देख सकते हैं कितनी अच्छी आ रही होगी क्योंकि मेरा कैमरा जो है वो बहुत ही दूर रखा हुआ है। और रिव्यू देना चाहूँ इस माइक के लिए, तो माइक मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। जैसा कि अभी मैंने इसे यूज़ करा और टेस्ट करके देखा कि इसका बाहर आउटपुट कैसा है। कंटेंट क्रिएटर है और आप वीडियोज़ बनाते हैं और व्लॉगिंग करते हैं और अगर आपको एक माइक चाहिए तो मेरे हिसाब से आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन होने वाला है ग्रेनारो P10, जो कि वायरलेस माइक है। मैं तो बिल्कुल सजेस्ट करूंगा आपको कि आप इस चीज़ को बाय करें क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट लगा मेरे को, जहाँ तक मैंने इसे अभी इतना यूज़ करा है। तो फॉर मोर एक्साइटिंग वीडियो सब्सक्राइब टू माय चैनल।